हेलो एवरीवन। तो देख सकते हैं आप, तो आज बन रही है बर्फ। तो स्नोफॉल हुई थी पिछले कल। तो देखिए कैसा है फ्लेवर। देखिए खाने भी शुरू कर दी है। कैसी लगी बर्फ? स्पेशल आया है बर्फ खाने। तो देखिए कैसे चाव से खा रहे हैं। देखिए इसमें जो है टेस्टी जो है मसाला डाला गया है, और भी है बहुत सारे। ये अपनी शक्ल नहीं दिखाना चाहते लेकिन बर्फ। तो ये है पहाड़ी लाइफस्टाइल चूल्हा। तो ये है वो बर्फ जो हमने खाने के लिए बनाई है।